पर जैसा कि आप देख रहे होंगे हमारे पास में ओला की बैटरी है और ये सेकंड जनरेशन की बैटरी है और ये लगभग 6 महीने से ऊपर में डिस्चार्ज में जा चुकी थी। तो कस्टमर ने हमारे पास में इसे भेजा हुआ है और अभी इसका हमने टेस्टिंग कर लिया है और इसे हमने पूरी तरह से कंप्लीट रिपेयर भी कर दिया है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये 3 किलोवाट की बैटरी है। इसका जो वोल्टेज है वो 58.8 वोल्ट का है और ये 3 किलोवाट की बैटरी है। इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग